आइए कराची की बारिश और बफर जोन में ये चलते हैं। बहुत ज़बरदस्त बारिश माशाल्लाह हो रही है। ये 12:02 से चल रही है। बीच में थोड़ी सी रुकी थी और फिर जारी हुई है। चल रही तो बहुत तेज़ अच्छी चल रही है। ये देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को रिव्यू करें। ये देख सकते हैं।